स्टार्ट। आप बोले स्टार्ट। स्टार्ट। हेलो हेलो। नहीं सर, ऐसे करने की कोई बात नहीं। मेरे पास दो पीने वाला है, वो ले जाइए। जैसे ही आप पियोगे ना उसको, तो आपकी खांसी चली जाएगी। खांसी चली जाएगी मतलब उससे आपका गला ठीक हो जाएगा और आपकी खांसी चली जाएगी पीने वाली दवाई से। हाँ, चिंता की कोई बात नहीं है सर। वो जो दवाई है ना, उससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी और आप बिल्कुल अच्छा महसूस करोगे। नहीं सर, मैं आपको 2 बार दे देती हूँ, दो बोतल पी लेना आप। उन्होंने कहा ठीक है।